नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो कौन का 1 टन का 1.5 टन का एसी है, सॉरी। इसका जो फैन ब्लेड है आप देख सकते हो पूरा टूट के नीचे गिरा हुआ है। इससे क्या होता है, इसका जो बैलेंसिंग है ये एकदम बिगड़ जाता है। और जैसे ही आप एसी चालू करते हो तो इतना बड़ा वाइब्रेशन करता है कि जैसे कि नीचे गिरेगा या ऐसा लगता है, इतना बड़ा वाइब्रेशन करता है। आप देख सकते हो, अभी मैंने हाथ से घुमाया इसको, ये इसका जो सीक्वेंसिंग है ये बिगड़ चुका है, यानी कि ये फैन ब्लेड टूटने की वजह से। अगर आपको भी ऐसी कंप्लेंट आती है वाइब्रेशन की या नॉइज़ इशू की, तो एक बार जो आउटडोर का फैन ब्लेड है एक बार चेक कर लो, सही है या टूटा हुआ है।